जो कि ब्लू डॉट से आया है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, बताते हैं कि इसके अंदर किस कलर की वॉच है। और तो चलिए भाई अनबॉक्स करते हैं। चारों तरफ से ये पैक है। ये है नॉइस की स्मार्ट वॉच। तो गाइज ये है नॉइस की कलर फिट पल्स 2 मैक्स वॉच। घड़ी भाई हमने निकाल ली है ये। गाइज इसके सारे फीचर्स हमने एक्टिवेट कर दिए। अब QR कोड स्कैन करके अभी चालू है। तो अभी अगर हम फ़ोन वगैरह करते हैं तो इसमें आपको दिखेगा। इसके फीचर्स मैंने सारे एक्टिवेट कर दिए वगैरह करेंगे। बैटरी बैकअप दिखा रहा है इसका 91% चार्ज। और टाइम ये सब कुछ शो हो रहा है आपकी स्क्रीन पे।